नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका मंगल यात्रा में। आज मैं आया हूँ मुंबई के बोरीवली में लोकेटेड संजय गांधी नेशनल पार्क। यहाँ आने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा बोरीवली रेलवे स्टेशन, और स्टेशन से बाहर निकलते ही आपको बस या ऑटो मिल जाएगा। तो चाहते हो अगर आप भी आना तो वीडियो को पूरा देख के जाना। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ संजय गांधी नेशनल पार्क में आप क्या क्या देखने को मिलेगा। तो चल वीडियो को पूरा अंत तक देखिए बिना स्किप किए। तो दोस्तों पहुँच चुका हूँ मैं संजय गांधी नेशनल पार्क के एंट्री गेट पे, और यहाँ से आपको टिकट मिल जाएगा जो कि 85 रुपीज़ पर पर्सन टिकट है। और टिकट लेने के बाद चलिए अब हम चलते हैं अंदर और देखते हैं हमें यहाँ पर क्या क्या देखने को मिलता है।